नदी के किनारे एक पेड़ पर एक बंदर रहता था। उसी के सामने एक पेड़ पर चिड़िया रहती थी। एक बार बहुत जोर से आंधी आई और बारिश होने लगी। बंदर भीग गया बारिश में, जबकि चिड़िया अपने घोंसलों में आराम से बैठी हुई थी। बारिश बंद होने पर चिड़िया बाहर आई। उसने बंदर से कहा, भैया, आप अपना घर क्यों नहीं बना लेते? चिड़िया की बात सुनकर बंदर तिलमिलाने लगा। उसने सोचा कि चिड़िया मुझे बताएगी। वह खुद को ज्यादा चतुर समझती है। अभी इसको मजा चखाता हूँ। यह कर उसने चिड़िया का घोंसला तोड़ दिया। चिड़िया समझ गई कि मूर्ख को सीख देना अपने लिए मुसीबत मोल लेना है।